चिड़िया बोली हुआ सवेरा चिड़िया बोली सब बच्चों ने आंखें खोली सब बच्चों ने आंखें अच्छे बच्चे मंजन करके कुल्ला करते मंजन करके कुल्ला करते कुल्ला करके मुंह को धोते कुल्ला करके मुंह को धोते मुंह को धोकर रोज नहाते रोज नहाकर खाना खाते रोज नहाकर खाना खाते खाना खाकर पढ़ने जाते खाना खाकर पढ़ने जाते आंगनबाड़ी जाते सारे बच्चे सुबह जब चिड़िया बोलती है तो उठते हो ना तो फिर क्या करते हो आंखें खुल जाती हैं आंखें खुलती है तो क्या करते हो सबसे पहले जाते हो शौच को जाते हो फिर आकर के साबुन से हाथ धुलते हो फिर मंजन करते हो है ना मंजन करते हो नहीं कुल्ला करके मुंह को धोकर क्या करते हो रोज नहाते हो नहा करके साफ सुथरे कपड़े पहन के काजल पाउडर लगा करके है ना खाना खा करके तो फिर आंगनबाड़ी पढ़ने आते हो कि नहीं आते सब लोग पाउडर काजल लगाते हो बहुत अच्छे हो चलो